अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आपका दोस्त जाफिर हुसैन आपकी खिदमत में फिर हाजिर है एक नई वीडियो के साथ। ये आज हमारे पास चाइना का सेट आया हुआ है 55 इंच। कस्टमर भी साथ ही आया हुआ है और कह रहा है कि ये चलते चलते अचानक बंद हो गया है। हमने इसको चेक किया है, ये चलता है और अपना विजडम शेयर का ऑप्शन आता है, उसके बाद फिर चला जाता है। किसी ने कहा इसकी लाइटों का इशू है, लेकिन अभी लाइटों का इशू कंफर्म नहीं है। सबसे पहले हम इसका बोर्ड को चेक करते हैं। बोर्ड में ही फॉल्ट है, लाइटें इसकी ओके होंगी। चलिए जनाब, हम इसको चेक करते हैं अपने मैनुअल तरीके से। हमने इसको चेक कर लिया है, इसके बोर्ड का ही इशू है, लाइटों का इशू नहीं है। और बोर्ड को ही हम रिपेयर करके इसको चलाकर हम दिखाएंगे। लें जनाब, ओके हो गया। आपके सामने ही हमने ठीक किया। इसका बोर्ड का इशू था, लाइटों का बिल्कुल भी इशू नहीं था। अब कस्टमर के सामने ही हमने ओके किया है और इसकी जो चार्जेस हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ 2500 रुपीज़। अभी हम इसको टेस्ट कर रहे हैं। कस्टमर कहता था पहले तो यहाँ तक अपने लोगो आइकॉन दिखाता ही नहीं था और जैसे ही हम इसको ऑन करते थे और बंद हो जाता था। अभी तो ये चल रहा है। हम इसको टेस्टिंग पे लगा रहे हैं।